Hello everyone, welcome. So again we are live. This is JEE Live Daily. Okay, this is JEE Live Daily and this is lecture 3 of kinematics 2D or projectile motion. So again, bahut tagda response aaya hai. You guys have shown amazing energy and response in the chat yesterday, and obviously in the comments also they were really overwhelming. Our entire team was sharing it. Kal raat ko ek bahut grand party thi at Unacademy JEE. Hamari puri team, we were so happy. We crossed 2 lakh subscribers in just 2 months. So 2 lakh important nahi hai, but wo khali 2 mahine mein hua tha, and that is a very amazing feat. Pehle hum khali 4 the, but ab aap sab log hamare saath ho bachcho, and that really means a lot. Right now we are at I think 2.02 lakh subscribers, which is great, and keep supporting, keep sharing, share karte raho, share this lecture right now with the hashtag JEE Live Daily. Okay, again it means the entire world to us. Let's target bachcho aaj ke session mein, let's target 500 likes before this live session ends. Okay, so this is the lecture 3 of kinematics 2D. Let's begin. This is our solid team out here, right? Okay, so let me tell you a little bit about myself. My name is Namo Kaul. I've been a teacher and mentor for more than a decade now. 50,000 plus bachcho ko maine online and offline padhaya hai, and I've been certified by the Indian Association of Physics Teachers. Recently I was also awarded for best teaching and pedagogy, and here, right here, you see India's best educators, best teachers jo Unacademy JEE pe padhate hain. Agar aap naye ho to abhi ke abhi subscribe karo. We bring to you daily physics, chemistry, mathematics at 7, 8, 9 PM daily, live on YouTube. So do subscribe to the channel, also press the bell icon. Okay, uske alawa again is app pe bhi, Telegram app pe bhi 7000 se zyada bacche hamare sath jud chuke hain. So if you have not entered Telegram, abhi ke abhi phone nikalo, phone pe Telegram app ko download karo. Download karne ke baad usi phone pe browser pe jao, Google Chrome pe, aur ye link type kar do, tinyurl.com/jeelive चैट. ओके, जे लाइव चैट वो डालोगे, आप इस टेलीग्राम ग्रुप में आ जाओगे, विदाउट स्पेसेस है. ओके, उसके अलावा 1700 प्लस बच्चे, इट्स वेरी सून गोइंग टू बी 1800, हमारे साथ प्लस पे ऑलरेडी जुड़ चुके हैं. अगेन, जेई लाइव डेली विल हेल्प यू क्रैक जेई मेन्स एंड एडवांस्ड विद फ्लाइंग कलर्स. बट अगर आपको एक्स्ट्रा एडवांटेज चाहिए ऑफ टेस्ट, क्विजेस, लाइव सेशन, अगेन हमारी पूरी टीम लाइव भी पढ़ाती है एट योर पेस. ओके, सो इट इज मोर पर्सनलाइज. वहां पे डाउट सेशन होते हैं लाइव, इफ यू वॉन्ट टू बी अ पार्ट ऑफ दैट Unacademy. बट ये पेड प्लेटफॉर्म है, बट Unacademy ने इसको बिल्कुल इतना किफायती रखा है कि बच्चा बच्चा गांव गांव में इसे अफोर्ड कर पाए. एंड सो डेफिनेटली डू एंटर प्लस ऑल्सो. इसके बारे में डिस्क्रिप्शन में हमने आपको लिंक दे रखा है, एक वीडियो भी क्रिएट किया है मैंने और पारा सर ने, उसको जरूर देखना. इट्स एन आई ओपनिंग फॉर ऑल द IIT JEE एस्पिरेंट्स आउट देयर. ओके, तो मैं आपको एक जल्दी से बता देता हूं कि कैसे आप कर सकते हो. सो अगेन, देर आर मेनी कोर्सेज विच आर लाइव राइट नाउ. आई हैव अ लॉट ऑफ सिग्नेचर कोर्सेज ऑन प्लस राइट नाउ, एंड मैं सारे फिजिक्स के चैप्टर्स के कोर्सेज लॉन्च करूंगा. उसके अलावा हमारी टीम इवॉल्व एंड इमर्ज बैचेस पे लाइव पढ़ा रही है. उसके अलावा वी हैव क्लासिक टीचर्स फ्रॉम डिफरेंट, लाइक दिल्ली के बेस्ट टीचर्स, कोटा की फैकल्टी, सब लोग प्लस पे पढ़ा रहे हैं. फन फैक्ट, Unacademy प्लस पे इंडिया के टॉप टीचर्स तो पढ़ा ही रहे हैं, बट सबसे ज़्यादा लाइव क्लासेस Unacademy प्लस पे होती हैं डेली. सबसे ज़्यादा लर्नर्स और सबसे ज़्यादा एजुकेटर्स Unacademy प्लस पे पढ़ाते हैं, और वो भी इंडिया के बेस्ट. एंड द बेस्ट पार्ट इज इसका कॉस्ट इतना इफेक्टिव है कि आपको मज़ा आ जाएगा सुन के. अगेन, Unacademy आपको आप डाउनलोड करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये टॉप ऐप्स में से है वर्ल्ड में. तो हमेशा ट्रेंडिंग पर रहती है ये ऐप. Unacademy लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करिए, एंड आफ्टर यू इंस्टॉल इट, उसके बाद आप सेलेक्ट कीजिए प्लस. ओके, तो यहाँ पे एक प्लस का सेक्शन है, प्लस को सेलेक्ट करो. प्लस पे IIT JEE होना चाहिए. गेट सब्सक्रिप्शन को क्लिक करोगे तो मल्टीपल ऑप्शन आएंगे, 1 मंथ, 3 मंथ, 4, 6 मंथ्स एंड 12 मंथ्स. 1 मंथ आपको बहुत एक्सपेंसिव पड़ेगा पर मंथ कॉस्ट, 12 मंथ आपको बहुत ज़्यादा किफ़ायती पड़ेगा, खाली 2000 रुपीज़ पर मंथ. बट अगर आपने ये स्पेशल कोड JEE लाइव, जो हमारी टीम का एक स्पेशल कोड है, वो लगा दिया, तो आपको मल्टीपल बेनिफिट्स मिलेंगे. 10% ऑफ हो जाएगा, 2000 पर मंथ के हिसाब से खाली 1800 रुपीज़ पर मंथ होगा, जिसका एक साल का कॉस्ट खाली 22,500 होगा. एक दिन का कॉस्ट खाली 60 रुपीज़ आएगा बच्चों. उसमें आप अनलिमिटेड लेक्चर्स देख सकते हो, मिस हो जाए तो आप रिकॉर्डेड देख सकते हो, एंड क्वाइट अ लॉट. ओके, सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. ये परफेक्ट टाइम है. अगर आप अभी तक एनरोल नहीं किए हो, इफ यू नॉट बिकम पार्ट ऑफ प्लस, तो प्लस पे आ जाओ. प्लस में आपको काफी प्लस मिलेगा. ओके, तो एवरीवन, नाउ लेट्स गेट स्टार्टेड विद JEE लाइव डेली लेक्चर 3. ओके, आज हम काफ़ी कुछ करने वाले हैं काइनेमैटिक्स 2D के बारे में. मैंने कल देखा था कुछ बच्चों को कुछ क्वेश्चन समझ में नहीं आए थे, उनको फिर से रिपीट करेंगे और अच्छी तरीके से देखेंगे. ठीक है, तो लेट्स बिगिन. ठीक है, चलो नाउ लेट्स बिगिन. एंग्री बर्ड्स आ गए हैं,
अभी हमने क्या पढ़ा था कल, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री, ये एक पैराबोला होता है। ये पैराबोला कब होता है, H2O मॉलिक्यूल्स प्रोजेक्टाइल की तरह ऐसे ऐसे, देखो ये जो धारा बन रही है ये कर्व्ड धारा है, अगर मैं ऐसे फेंकता हूँ इसको तो ये एक प्रोजेक्टाइल पाथ होता है, अगर एयर फ्रिक्शन हटा दो, अगर एयर फ्रिक्शन रहेगा तो नियर पैराबोलिक पाथ होगा, पैराबोलिक नहीं होगा वो, नियर पैराबोलिक होगा, ओके, रैंडम भी होगा, काफी रैंडम होगा, ओके, तो ये मुझे नहीं पता, हवा कभी ऐसे चल रही है कभी ऐसे चल रही है, आई डोंट नो, है ना। तो अगेन इस महान व्यक्ति ने, गैलीलियो ने बताया था कि ये पैराबोलिक पाथ होगा, बहुत पहले ही बता दिया था, तब हम थे भी नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। सो अगेन इक्वेशन ऑफ अ ट्रेजेक्ट्री हमने ड्राइव किया था, क्या था, y इज इक्वल्स टू एक्स टैन थीटा माइनस ई एक्स स्क्वायर अपॉन टू यू स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा, यही था या नहीं था, बिल्कुल यही था, ठीक है, लिख देते हैं यहाँ पे, रुको एक मिनट, क्या था इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री था y इज इक्वल्स टू, थोड़ा डार्क कलर ले लेते हैं, y इज इक्वल्स टू क्या आया था, x tan थीटा, ओके, माइनस जी एक्स स्क्वायर अपॉन टू यू स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा, ये इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री था, ये एक पैराबोला है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट नेगेटिव है तो ये उल्टा पैराबोला है, देखो इट्स वाई इज इक्वल्स टू एक्स स्क्वायर ऐसे होता है, ये इसमें एक्स स्क्वायर नेगेटिव कोएफिशिएंट है तो ऐसे है, और क्योंकि इसमें कोई कांस्टेंट नहीं है तो देखो वाई इंटरसेप्ट सी जीरो है, तो इट इज पासिंग थ्रू द ओरिजिन, ओरिजिन सेटिस्फाई भी कर रहा है, ठीक है। इसको एक और तरीके से लिखते हैं, वो क्या था दूसरा तरीका इसको लिखने का, इसको ऐसे लिख देते थे एक्स टैन थीटा इंटू वन माइनस एक्स अपॉन आर, ठीक है, ऐसे भी लिखा जाता है इसको। अब देखो x को जीरो रखो ओरिजिन पे, जीरो आ गया, y भी है ना ओरिजिन से पास कर रहा है, x को r रखो, ये r कॉमा जीरो है ना, ये वाला जो पॉइंट है ये r कॉमा जीरो है, दोनों से सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है, देखो जीरो कॉमा जीरो और ये, तो बेसिकली ऐसे याद रख लो या ऐसे याद रख लो, तो r क्या होता है, r की, r का भी फॉर्मूला होता है रेंज का, रेंज का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है, यू स्क्वायर बाई जी इंटू साइन टू थीटा, ठीक है, तो ये दोनों फॉर्म्स आपको पता होने चाहिए, एक्स टैन थीटा या तो ये, या इसको ऐसे याद रख लो एक्स टैन थीटा इंटू वन माइनस एक्स बाय आर, है ना, थोड़ा बहुत सिंप्लीफाई करोगे ये आ जाएगा आपका, है ना। तो ये एक पैराबोला है ऑफ दिस फॉर्मेट, है ना, ऑफ दिस फॉर्मेट, आप देख रहे हो ना ए और बी ये है, तो ये एक डाउनवर्ड पैराबोला है पासिंग थ्रू द ओरिजिन। अब यार एक और क्वेश्चन किया था हमने, एरोप्लेन इज फ्लाइंग हॉरिजॉन्टली एट अ हाइट ऑफ 500 मीटर्स विद द वेलोसिटी ऑफ 50 मीटर्स पर सेकेंड, ठीक है, बहुत सारे बच्चों को ये समझ में नहीं आया था, बट ये एक स्पेशल केस ऑफ पैराबोला है। अब देखो ये एक स्पेशल केस ऑफ प्रोजेक्टाइल मोशन है, बहुत सारे लोगों ने बोला होगा सर आपने तो ये वाला प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ाया था ग्राउंड टू ग्राउंड, बट ये तो ऐसा वाला है यार, तो उसको वैसे भी सॉल्व कर सकते हो, कुछ बच्चों ने क्वेश्चन पूछा भी था, तो आप ये जरूर ट्राई करना, बहुत मजा आएगा आपको करने में, आप इसको ऐसे ट्राई करना कि यार अगर एक प्रोजेक्टाइल मोशन है ना, तो टॉप मोस्ट पॉइंट पे उसकी वेलोसिटी क्या होती है, यू कॉस थीटा, यू कॉस थीटा होती है, ठीक है, यहाँ पे यू होता है, यहाँ पे थीटा होता है, तो आपको पता है यू कॉस थीटा, तो बेसिकली इसमें ये आधा प्रोजेक्टाइल होगा, इफ़ यू सी दिस इज हाफ अ प्रोजेक्टाइल मोशन, हाफ अ प्रोजेक्टाइल मोशन उससे करके देखना, तो आपको यू कॉस थीटा की वैल्यू पता है, और आपको ये भी पता है ना, ये भी नहीं बता, सॉरी हाइट पता है, मैक्सिमम हाइट पता है आपको, है ना, तो आपको ये मैक्सिमम हाइट पता है, सो इफ यू नो एच, ओके, तो एच आपको पता है, तो एच आप कर दोगे, यू कॉस थीटा से आप बेसिकली यू और थीटा दोनों निकाल लोगे, एच क्या गिवन है यहाँ पे, इसको करके देखना, वैसे इसको प्लीज ऐसे करके देखना, एच इज इक्वल टू 500, एच इज ऑल्सो इक्वल टू यू स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा अपॉन 2g, ये उतना अच्छा तरीका नहीं है वैसे करने का, बट देख लो, तो बेसिकली ये एक प्रोजेक्टाइल मोशन है, उसका आधा पार्ट ये है, तो यू कॉस थीटा को आपने कितना कर दिया 50, है ना, तो दो इक्वेशन आ गए, देखो U और थीटा में दो इक्वेशन आ गए, दो इक्वेशन दो वेरिएबल, U और थीटा दोनों मिल गए इस प्रोजेक्टाइल मोशन के। अब आपको निकालना क्या है, टाइम ऑफ फ्लाइट का आधा, टाइम ऑफ फ्लाइट का आधा एक आंसर हो जाएगा, रेंज का आधा दूसरा आंसर हो जाएगा, है ना, इस प्रोजेक्टाइल मोशन के लिए, ठीक है, ये एक और तरीका है इसको करने का, प्लीज अंडरस्टैंड, योर आंसर्स आर गोइंग टू बी रेंज बाय टू एंड टाइम ऑफ फ्लाइट बाय टू, है ना, सॉरी टाइम ऑफ फ्लाइट गड़बड़ हो गई, ये टी बाय टू, ठीक है, तुम्हारे दो आंसर होंगे, इसको ऐसे भी वेरीफाई कर लेना, ठीक है बच्चों, आई होप सबको मजा आ रहा है, बहुत सारे हार्ट्स में देख पा रहा हूँ, अगर आपको मजा आ रहा है तो अभी के अभी शेयर करो, इफ यू एवर वॉन्ट टू गिव अस एनीथिंग बैक बच्चों, अगेन दिस एंटायर टीम वर्क्स वेरी हार्ड डे एंड नाइट डेली, जेई लाइव डेली पे हम लाइव आते हैं डेली जस्ट फॉर यू गाइज, एंड अगेन नॉट फॉर यू, फॉर ऑल दोज किड्स हु कैन नॉट अफोर्ड द क्वालिटी एजुकेशन, ऐसा हम होने नहीं देंगे, हम सबको ये वचन लेना पड़ेगा बच्चों, सो डू शेयर दिस राइट नाउ, ये मान के चलो ये एक एक्ट ऑफ काइंडनेस है,
किसी एक बच्चे को मिल जाए ऐसा कंटेंट जो जिसको नहीं पता हो इसके बारे में, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप खुद सोचो, 2 महीने में 2 लाख बच्चे जुड़ चुके हैं, 2 महीने में 2 लाख बच्चे, बहुत बड़ी चीज़ होती है बच्चों, बहुत बड़ी चीज़ होती है। एंड दिस इज ओनली बिकॉज ऑफ ऑनेस्टी, द टीम विच इज़ ऑन अ मिशन, एंड इस टीम के हिस्से आप ज़्यादा हो हमसे। ओके, सो डेफिनेटली जैसे कि सर बोलते हैं, मोहल्ले में हल्ला आग की तरह फैला दो, डेफिनेटली लेट एवरीवन नो अबाउट दिस। ठीक है, ऐसा कभी होना ही नहीं चाहिए कि नमो कॉल सर की एजुकेशन के लिए किसी को पे करना पड़ रहा है, पारस ठाकुर जैसे टीचर के एजुकेशन के लिए किसी को पे करना पड़ रहा है, जयंत नागदा के लिए पे करना पड़ रहा है, एवरीवन, ये हमें करना पड़ेगा। एंड दिस चेंज वी आर गोइंग टू ब्रिंग अबाउट, जैसे हवा फ्री है एजुकेशन फ्री होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, चलो नाउ लेट्स मूव ऑन, नाउ लेट्स मूव ऑन बच्चों, नाउ लेट्स हैव अ लुक एट दिस। एन एरोप्लेन इज फ्लाइंग हॉरिजॉन्टली लाइक दिस, हाइट 500 मीटर्स, ब्ला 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 ब्ला, ये इसका सोल्यूशन हमने किया भी था। ओके, अब बेसिकली यार, अगर बेसिकली वही केस है, हमने बताया था ना ये एरोप्लेन मूव कर रहा है, तो ये वही केस है, एक प्रोजेक्टाइल है फ्रॉम अ हाइट एच, अब आपको रेंज निकालना है और टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना है। तो यार एक फंडा तो बहुत सिंपल है, अब यहाँ पे देखो, एक सेकंड में निकालता हूं। तो मैंने आपको ये बताया था कि अगर ये चीज ऐसे गिरती है ना, तो इसको कितना टाइम लगा, जितना भी लगा उतना ही, अगर मैं इसको ऐसे फेंकता तो इन दोनों को सेम टाइम लगेगा। ये बात आप मानते हो कि दोनों को सेम टाइम लगेगा? क्यों लगेगा भाई? क्योंकि यहाँ पे देखो, यहाँ पे इसको आपने ऐसे यू से लॉन्च किया है, यू से लॉन्च किया है, आपने खाली हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी दी है, ये वेलोसिटी नहीं दी है वर्टिकल, वर्टिकल वेलोसिटी वाई में जीरो ही है दोनों में। यहाँ पे देखो यू वाई जीरो है, यहाँ पे भी यू वाई जीरो है, तो दोनों सेम टाइम में नीचे आएंगे, दोनों पे गैलीलियो लगेगा, दोनों पे गैलीलियो लगेगा। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट इलस्ट्रेशन है, किलर विजुअलाइजेशन है। तो भाई कितना टाइम लगेगा इसको नीचे आने में? एच इज इक्वल टू हाफ जी टी स्क्वायर, है ना, देख लो, एच इज इक्वल टू हाफ जी टी स्क्वायर, टाइम ऑफ लाइट, है ना। अगर मैं बोल देता हूँ दिस इज टी इज इक्वल टू कैपिटल टी, है ना, टाइम ऑफ लाइट, है ना, और ये एच है, अब ये चीज आ रहा है ना, हाफ जी टी स्क्वायर, तो टाइम ऑफ लाइट कितना आ गया, टू एच बाई जी, आपका टाइम ऑफ लाइट आ गया, टाइम ऑफ लाइट इतनी आसानी से आ गया। अब यहां पे तो स्पीड डिस्टेंस टाइम लग जाएगा, ये देखो x में तो वेलोसिटी हमेशा u है, x में तो वेलोसिटी हमेशा u है, ये बढ़ती जा रही है, x में तो वेलोसिटी हमेशा u u u, स्पीड डिस्टेंस टाइम लगा दो x में कितना डिस्प्लेसमेंट है r, तो रेंज इज इक्वल्स टू u इनटू टाइम ऑफ लाइट, है ना, तो रेंज कितनी आ गई, 2h बाय g, है ना, और यहां पे इनटू u, आपके दोनों फॉर्मूले आ गए, टाइम ऑफ फ्लाइट और रेंज। ठीक है, क्लियर है? ओके, अब अगर इसको, अब इसको मैं फिर से करना चाहूंगा, ओके, आई वुड ट्राई, आई वांट टू डू इट वंस अगेन, तो मैं इन सबको फिर से मिटा देता हूं। ठीक है, ये एक अच्छा तरीका था करने का इसको, बट इसको फॉर्मल तरीके से कैसे करा जाता है, ठीक है, एक्स वाई करके वो फलाना करके, है ना, तो उसमें कैसे करेंगे, देखो ध्यान से, वैसे भी कर लेंगे, है ना, तो इसको मैंने ले लिया एक्स, इसको मैंने ले लिया वाई, ठीक है, इसको मैंने ले लिया x, इसको मैंने ले लिया y, ये कहाँ पे है, 0,0 पे है, ये h है, ये रेंज है, तो ये कोऑर्डिनेट क्या होगा, ये कोऑर्डिनेट h नीचे है, है ना, और ये रेंज यहाँ पे, तो ये r, माइनस h हो जाएगा, r, माइनस h हो जाएगा, तो एट टाइम t इज इक्वल टू t, x इज इक्वल टू रेंज, एट टाइम t इज इक्वल टू कैपिटल t, y इज इक्वल टू माइनस h, ठीक है, x और y दोनों लिख देते हैं। ठीक है, कैसे लिखेंगे, अब अलग अलग लिखते हैं, x में अलग लिखते हैं, y में अलग लिखते हैं, ध्यान से देखो, x में जल्दी से बताओ ux क्या है, इनिशियल वेलोसिटी इन x, वो हमेशा u ही रहेगी, है ना, uy क्या है, जीरो है, एक्सेलरेशन इन x क्या है, जीरो, स्पीड डिस्टेंस टाइम चल रहा है यहाँ पे, है ना, और यहाँ पे ay क्या है, माइनस जी है, माइनस जी क्योंकि y हमने ऊपर लिया है, y हमने ऊपर लिया है। अब यार यहाँ पे s इज इक्वल्स टू ut प्लस हाफ ए टी स्क्वायर लिख दो, यहाँ पे भी लिख दो, दोनों जगह लिख दो, तो यहाँ पे क्या आएगा, x इज इक्वल्स टू ux इंटू t, ठीक है, ये तो x आ गया, यहाँ पे y क्या आएगा, यू वाई टी प्लस हाफ ए वाई टी स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पे तो डायरेक्टली स्पीड डिस्टेंस टाइम, बेसिकली अगर ए ये भी लिखते हैं तो यही आता, क्योंकि ए एक्स तो जीरो है, है ना, तो यार यहाँ पे क्या आया, अब जल्दी से देखो, एक्स इज इक्वल्स टू यू टी आ गया, है ना, वाई इज इक्वल्स टू, ये तो जीरो हो गया, और ये कितना हो गया, माइनस हाफ जी टी स्क्वायर, है ना, अब बस ये कंडीशन लगा लो, रेंज और दोनों निकालने के लिए कंडीशन लगा लो। अब मैं क्या बोलूंगा, x इज r, ओके, ये क्या है, x इज इक्वल्स टू r, ये क्या है, y इज इक्वल्स टू माइनस h एट t इज इक्वल्स टू t, तो इसमें दोनों फिट कर दो, है ना। अब मैं यहाँ पे रेंज के लिए क्या करता हूँ, पहले टाइम ऑफ लाइट निकालते हैं यहाँ से, है ना, टाइम ऑफ लाइट राइट से निकलेगी, टाइम ऑफ लाइट, है ना, तो मैं लिखूंगा एट t इज इक्वल्स टू कैपिटल t, है ना, y इज इक्वल्स टू माइनस h,
लिख दिया इस कन्वेंशन में, y इज इक्वल टू माइनस एच लिख दो, डाल दो इसको अंदर, फिट कर दो इसके अंदर, तो क्या आएगा, माइनस एच इज इक्वल्स टू माइनस हाफ जी टी स्क्वायर, यहाँ पे कैपिटल टी आएगा, रुको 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 रुको, हाँ तो ये टी स्क्वायर, तो यहाँ से क्या आया, वही तो आ गया 2h by g आपका टाइम ऑफ फ्लाइट, ठीक है, नहीं तो एनालॉजी से डायरेक्टली ये आ रहा था, है ना, बट आपको बता रहा हूँ कि कन्वेंशन ये है, इसको प्लीज बार बार करना, मेक योर सेल्फ वेरी गुड एट दिस, मेक योर सेल्फ वेरी गुड एट दिस, ठीक है। उसके अलावा एक और चीज मैं बताना चाहता हूँ, ओके, काफी सारे बच्चे यहाँ पे लाइव देख रहे हैं मेरे सामने, मैं देख पा रहा हूँ, सो अगेन बच्चों, इफ यू आर लाइव, इफ यू आर लाइकिंग इट, अगर आपको मजा आ रहा है, सो डू हिट द सब्सक्राइब बटन, रेड वाला बटन जरूर दबा देना, दिस इज फॉर ऑल द न्यू स्टूडेंट्स, ओल्ड स्टूडेंट्स कर चुके हैं बट वो बेल आइकन देख लेना अगर आपने प्रेस किया है या नहीं, बेल आइकन नहीं किया है तो करना, डेली लाइव अटेंड करना जरूरी है, डेली सुबह रिवाइज करना जरूरी है, अदरवाइज बेनिफिट नहीं होगा, नहीं तो बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा, ठीक है। तो ये आपका टाइम आ गया, अब यहां से x इज इक्वल्स टू r एट t इज इक्वल्स टू कैपिटल t, ठीक है, अब यहां पे लिखो r इज इक्वल्स टू u इंटू कैपिटल t, t को यहां पे डाल दो तो रेंज भी आ गई, u टाइम्स 2h बाई g। अब बच्चे, बहुत सारे बच्चे इसको भी रट लेते हैं, इन फॉर्मूले को भी रट लेते हैं, इट्स अप टू यू, मेथड सीख लो, ज्यादा सिंपल है, मेथड सीख लो, ज्यादा सिंपल है, आगे बढ़ते हैं, ओके, आपके नोट्स के लिए मैंने दे दिया है। अब ये बहुत बहुत ही प्यारा सवाल है और ये आपके सामने है, ओके, यहां पे दे रखा है कि ये u एट एन एंगल थीटा है। अब यहां पे क्या गलती करते हैं वो पहले से बता रहा हूं मैं आपको, इसमें गिवन है कि यहां पे एक वॉल है 10 मीटर्स की, ये 20√3 है, क्या मिनिमम स्पीड होनी चाहिए कि ये जस्ट छूते हुए जाए, जस्ट छूते हुए जाए, तो यार इसको ऐसे समझो कि मैंने इनफाइनाइट वेलोसिटी दे दी भाई, एस्केप वेलोसिटी दे डाली तुमने, अर्थ से एस्केप कराने वाली, तो बिल्कुल ये सीधा लगभग सीधा चला जाएगा, एस्केप वेलोसिटी बहुत ज्यादा, फिर उसके बाद थोड़ी कम दोगे तो यहां जाएगा, फिर थोड़ी और कम दोगे तो यहां जाएगा, तो बेसिकली ये मिनिमम वेलोसिटी पे जस्ट छूता हुआ जाएगा, इट विल पास थ्रू दिस पॉइंट, है ना, जस्ट छूता हुआ जाएगा, तो आपको ये समझ में आ गया कि यू मिनिमम दोगे तो ये जस्ट छूता हुआ जाएगा, तो अगर आप देखो तो ये मैथ्स का सवाल है, एवरीवन प्लीज सी, ये 0,0 है और ये कोऑर्डिनेट क्या है, ये कोऑर्डिनेट इस कोऑर्डिनेट से पास करा दो, इक्वेशन ऑफ वो पैराबोला को पास करा दो, तो ये क्या होगा 20√3, एक कोऑर्डिनेट लिखो 20√3,10, इस कोऑर्डिनेट से पास होगा ये पैराबोला, इक्वेशन लिखो और उसमें वो पॉइंट पास करा दो, यू की वैल्यू आपके सामने आ जाएगी, ये इसके बराबर आ जाएगी, बट इसमें बहुत सारे बच्चे एक गलती करते हैं, वो सोचते हैं ओके 30 पे ना तो इसको मैक्सिमम हाइट कर देते हैं, ये मैक्सिमम हाइट कर देते हैं, है ना, ऐसा नहीं कर सकते मेरे बच्चे, अगर आप ऐसा करते हो तो थीटा फिक्स होना चाहिए, मैंने आपको बताया था ना आर बाय एच इज डिपेंडेंट, ये देखो एच है और ये आर बाय टू है, तो ये जो रेशियो है ये पहले से डिफाइन कर देता है तुम्हारा थीटा क्या होगा, आर बाय एच इज इक्वल टू 4/tan θ के हिसाब से, तो ये थीटा उसके हिसाब से गिवन नहीं है, तो बेसिकली ऐसे भी हो सकता है कि ये जरूरी नहीं है कि ये टॉप मोस्ट पॉइंट हो, ये आपकी जिज्ञासा को मिटाएगा, स्पेशली उन बच्चों की जिनको ऐसा लगता है कि ये अच्छा विजुअलाइजेशन है, बट अगेन समझो ये एंगल दे रखा है आपको, तो आपको खाली पास कराना है, ठीक है। I know many of the students जिन्होंने ये सोचा होगा बहुत खुश होंगे, वो वहाँ से वैसे सॉल्व नहीं होगा, इसका इक्वेशन लिखो और पास करा दो चुपचाप, ठीक है, ज़्यादा हीरोगिरी नहीं दिखानी है यहाँ पे, ठीक है। ओके बच्चों, 200 लाइक्स ऑलरेडी हो चुके हैं, कैन वी गेट 500 लाइक्स बिफोर दिस क्लास एंड्स, मैं टारगेट बढ़ा रहा हूँ, 400 लाइक्स नहीं 500 लाइक्स बिफोर दिस क्लास एंड्स, लाइव क्लास जब तक एंड होती है 500 लाइक्स, ठीक है, चलो इसको करते हैं सॉल्व, तो यार इक्वेशन लिख दो जल्दी से, इक्वेशन क्या होती है, इक्वेशन होती है y इज इक्वल्स टू x tan 30 degrees, राइट, x tan 30 degrees माइनस g, ये गिवन है ना g by 2, जी एक्स स्क्वायर बाय 2u² cos 30 degrees का होल स्क्वायर, ठीक है, cos 30 degrees का होल स्क्वायर, तो यार यहाँ पे इसमें ये डाल दो, ओके, सेटिस्फाई करा दो, तो बेसिकली ये आपकी इक्वेशन आ गई, इसमें आपने ये सेटिस्फाई कराना है, तो कैसे कराओगे, एवरीवन प्लीज सी, तो एक्स टेन 30, अब देखो ध्यान से, वाई क्या है, वाई 10 है, तो मैं लिखूंगा यहाँ पे 10 इज इक्वल्स टू एक्स, एक्स क्या है 20√3 इंटू 1/√3 टेन 30 degrees, है ना, माइनस ये 5 हो जाएगा, माइनस 5 जी बाई 2 5 हो जाएगा, है ना, 5 एक्स स्क्वायर क्या होगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा 400 इंटू 3, ठीक है, एक मिनट रुको, लेट मी यूज अ डिफरेंट कलर, एवरीवन जस्ट होल्ड ऑन, है ना, माइनस ये हो जाएगा 5 इंटू
जी बाई टू 5 हो गया, एक्स स्क्वायर क्या होगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा 400 इंटू 3, है ना, तो ये जी एक्स स्क्वायर सेटिस्फाइड, ये यू स्क्वायर हो जाएगा, और कॉस स्क्वायर 30, कॉस 30 क्या होता है, रूट 3 बाई टू, इसका स्क्वायर क्या होगा, 3 बाई 4 होगा, है ना, इंटू 3 बाई 4 इंटू 4 कर देते हैं यहाँ पे। चलो देखते हैं क्या क्या तहस नहस होता है यहाँ पे, एवरी वन प्लीज सी, रूट 3 से रूट 3 कैंसिल हो गया, 3 से 3 कैंसिल हो गया, है ना, तो अब यार ये 0 एक 0 एक 0, ठीक है, तो अगर मैं देखता हूँ ये हो जाता है 40 इंटू 20 हो रहा है यहाँ पे, तो ये क्या हो गया 800 ले लेते हैं इसको, 800 40 इंटू 20 800, है ना, बाय यू स्क्वायर, ये माइनस में है, ये 2 है, इज इक्वल्स टू 1 हो जाएगा, है ना, सॉरी माइनस 1 हो जाएगा, माइनस 1 क्योंकि 2 को मैंने यहाँ पे ले लिया, तो माइनस 1 हो गया, तो यार यहाँ से क्या आ रहा है, यू स्क्वायर इज इक्वल्स टू 800, 8 इंटू 100, है ना, तो मैं जब स्क्वायर रूट लूँगा तो यू क्या हो गया, ये 2√2 होता है, 8 का स्क्वायर रूट 2√2 होता है और ये इसका 10 होता है, तो ये 20√2 आ गया, ठीक है, 20√2 इज योर करेक्ट आंसर, ठीक है, इतना आसान था करना विद द इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री, आपको खाली उस पैराबोला को उस पॉइंट से पास कराना था, ओके, या किसी एक टाइम टी पे वहां पे पहुंचा देते कि एक एट एनी टाइम टी इट रीचेज दिस पॉइंट, ओके, एक्स इज इक्वल टू दिस, वाई इज इक्वल टू दिस, अंत में आप वही कर रहे होते, एक्चुअली आप वही कर रहे होते, ठीक है। अब ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन करते हैं जो बच्चों को लगता बड़ा कॉम्प्लेक्स है बट है बहुत सिंपल, ठीक है, अब मेरी बात ध्यान से सुनना, इस प्रॉब्लम पे हम अच्छा खासा टाइम स्पेंड करने वाले हैं, तो ध्यान से सुनना इस क्वेश्चन में क्या हो रहा है, टू गन्स आर सिचुएटेड लाइक दिस, है ना, एक गन ऐसे है और एक गन ऐसे है, एक गन ऐसे है और एक गन ऐसे है, अब इसमें क्या गिवन है कि यार दोनों गन शूट कर रही हैं बुलेट्स एट 5√3 5√3, तो बट एट अ टाइम इंटरवेल, एट अ स्पेसिफिक टाइम इंटरवेल, देर इज अ टाइम इंटरवेल बिटवीन देम, ओके, मतलब एक को मैंने t इज इक्वल टू 0 पे शूट किया है, दूसरे को मैंने t इज इक्वल टू t नॉट पे शूट किया है, है ना, एक को मैंने t इज इक्वल टू 0 पे शूट किया है, दूसरे को मैंने t इज इक्वल टू t नॉट पे शूट किया है, तो और फिर उसके बाद ये गिवन है कि वो मिल जाती हैं, वो एक कोऑर्डिनेट पे मिल जाती है, तो ये तो ऐसे आएगी, तो अब मुझे बच्चों एक चीज बता दो, बस एक चीज बता दो कि अगर ये 60 डिग्रीज पे एक ऐसे है और एक ऐसे है, दोनों 5√3 5√3 से हैं, तो दोनों को सेम टाइम पे तो अगर मैं लॉन्च करूंगा तो कभी मिल नहीं सकते, क्योंकि इसका एक्स वेलोसिटी हमेशा 5√3 रहेगा, और इसका एक्स कॉम्पोनेंट क्या होगा, यू कॉस 30, तो ये यू बाई 2 होगा, इसका जो एक्स, इस वाले बुलेट का जो एक्स कॉम्पोनेंट होगा जो कभी चेंज नहीं होगा, बिकॉज देर इज नो एक्सेलरेशन इन एक्स, तो इसका जो एक्स कॉम्पोनेंट होगा तो ये यू बाई 2 है और ये यू है, इसका x velocity हमेशा u रहेगा, इसका जो x component है वो हमेशा u by 2 रहेगा, तो किसको पहले शूट करूं, तो पहले मैं इसको शूट करूं या पहले मैं इसको शूट करूं, अगर मैं इसको 1 बोल रहा हूं और इसको मैं 2 बोल रहा हूं, बताओ मैं 1 को पहले शूट करूं या 2 को पहले शूट करूं, जल्दी से क्विक आंसर, अगर ये दोनों मुझे x, y पे मिलानी है ना, दोनों का x डिस्प्लेसमेंट एक टाइम पे x, y हो जाएगा, दोनों मिलेंगे, तो जल्दी से बताओ 1 को पहले शूट करना पड़ेगा या 2 को पहले शूट करना पड़ेगा, जल्दी से चैट में लिखो, 1 को ही तो करना पड़ेगा सबसे पहले शूट, 1 को, है ना, यस 1 को करना पड़ेगा शूट, क्योंकि अगर देखो ध्यान से देखो, एवरी वन प्लीज सी, अब अगर ऐसा है, ठीक है, और अगर मैं इसको, ये 2 है, इसको मैं 5√3 वेलोसिटी देता हूं, ठीक है, और दूसरे वाले को, अब ये 1 है, ठीक है, ये 1 है, इसको मैं 2 वेलोसिटी दे रहा हूं, 5√3/2, और यहां पे क्या होगा, 5√3 इंटू रूट थ्री बाई टू, है ना, इंटू रूट थ्री बाई टू कितना हो जाएगा, 15/2, एक मिनट रुको, इंटू रूट थ्री बाई टू रूट थ्री, 5√3, है ना, ये भी 5√3 है और ये भी 5√3 है, तो इसका कॉम्पोनेंट 5√3 cos 60 विल बी हाफ, और ये क्या होगा, इंटू रूट 3/2, तो ये हो जाएगा 7.5 या 15/2, ठीक है, ये 15/2 हो गया, समझ में आ गया क्यों हुआ 15/2 हो जाएगा, है ना, तो ये 15/2 है, ये है, अगर मैं खाली x की बात करूं, अगर इनका x कोऑर्डिनेट सेम होना है, तो यार अगर मैं इसको पहले, अब देखो इसको मैं पहले लॉन्च कर दूंगा, है ना, क्योंकि धीरे x में धीरे, अब ध्यान से सुनो, ये x में धीरे है ना,
तो ये किसी एक एक्स कोऑर्डिनेट को रीच कर गई, फिर बाद में इसको लॉन्च कराया, पहले इसको लॉन्च कराया फिर इसको लॉन्च कराया, तभी तो एक्स कोऑर्डिनेट सेम होगा, क्योंकि इसकी रफ्तार एक्स में कम है, इसकी एक्स में रफ्तार ज्यादा है, बट एक टाइम पे दोनों का एक्स कोऑर्डिनेट सेम है। तो बेसिकली ये चीज समझ में आ गई, ये किलर विजुअलाइजेशन है। हर बुक में, किसी बुक में ऐसे सॉल्व नहीं होता है, बुक में इसको काफी बुकिश वे से किया जाता है। ओके, उसमें आप देखना, बुकिश वाला सोल्यूशन आपको बिल्कुल पसंद नहीं आएगा, जैसा हम करेंगे वैसा आपको समझ में भी आ जाएगा, हर एक को समझ में आ जाएगा। क्लियर है? तो वन को पहले शूट करेंगे। ओके, अब मैं आपको दिखाता हूं पिक्चर। अब ये पिक्चर देख के आपको बहुत, ये मैंने आपके लिए बनवाई है कि आपको समझ में आए। ये कहानी है वन की, ओके, जिसको पहले शूट कर दिया। ये कहानी है टू की, जिसको मैंने टी इक्वल टू टी नॉट पे शूट किया, और दोनों मिलते हैं टी इक्वल टू टी पे। मुझे बताना है कि टी नॉट क्या है, पहले मुझे बताना है कि टी नॉट क्या है, फिर मुझे बताना है कि ये कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स कॉमा वाई। दोनों निकाल लेंगे बहुत आसानी से, देखना बहुत मजा आएगा आप लोगों को। अब ध्यान से देखो, यहां पे एवरीवन प्लीज वॉच दिस वेरी केयरफुली, इसकी वेलोसिटी यहां पे कितनी है, 5√3/2, और यहां पे कितनी है, 15/2, 15/2, ये 15/2 है, और यहां पे इसकी वेलोसिटी हमेशा कितनी है, 5√3 इन एक्स। समझ में आ गया? तो मैं क्या करने वाला हूं, टाइम टी इज इक्वल टू टी पे एक्स दोनों का लिखने वाला हूं। सिंपल यार, एक्स में और वाई में दो इक्वेशन लिखूंगा और फिर ये मैथमेटिक्स का सवाल हो जाएगा। सिंपल मैथ्स, किलर विजुअलाइजेशन ये था कि इसको पहले लॉन्च करो फिर इसको फेंको। ओके, इसको पहले लॉन्च कर दिया टी नॉट पे, इसको लॉन्च किया, दोनों मिल गए टी इज इक्वल टू टी पे। वी आर लिविंग द प्रॉब्लम, मैं इसको सॉल्व नहीं करना चाहता खाली, ठीक है। अब ये देखो, तो ये मिल गए हैं यहां पे, तो दोनों यहां पे टी इज इक्वल टू टी पे मिल गए। तो ये हवा में कितनी देर था, टी नॉट से टी था, तो कितने सेकंड था, कितने सेकंड था ये हवा में, ध्यान से देखो, ये कितने सेकंड था हवा में, यहां से लेकर यहां तक कितने सेकंड हुए, टी माइनस टी नॉट सेकंड हवा में था, ये इतने सेकंड हवा में था ना। और ये महाशय कितने समय हवा में था, ये महाशय कितने सेकंड हवा में था, टी सेकंड हवा में था। समझ में आ गया? ये टी माइनस टी सेकंड हवा में था और ये टी सेकंड हवा में था। तो अब दोनों का एक्स कोऑर्डिनेट लिखते हैं, इन टी सेकंड इसने क्या उखाड़ा है। अब देखो ध्यान से, एक्स कोऑर्डिनेट, एक्स में मैं लिखता हूं, अरे यार यहां पे उल्टा लिखा है बच्चों, सॉरी, ये वाई है, ये एक्स है, ठीक है, ये एक्स है और ये वाई है। तो अब मैं क्या लिखता हूं, यहां पे एक इक्वेशन लिखूंगा, मैं लिखूंगा एक्स। ओके, देखो इसने एक्स में कितना ट्रेवल किया, इसकी वेलोसिटी हमेशा ये कॉन्स्टेंट रहेगी यू एक्स, ठीक है, ये इसकी यू एक्स है, ये इसकी यू वाई है, ठीक है। तो इसके लिए मैं इक्वेशन लिखता हूं एक्स की, ठीक है, एक्स, दोनों का एक्स लिखने वाला हूं मैं, ध्यान से देखना, दोनों का एक्स कोऑर्डिनेट मैं इक्वेट करने वाला हूं। इसमें मैं लिखता हूं स्पीड डिस्टेंस टाइम, दिस वेलोसिटी इनटू दिस टाइम है ना, तो मैं लिखूंगा 5√3/2 इनटू दिस टाइम, ओके, इज एक्स, ये एक्स कोऑर्डिनेट है, ठीक है। एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, 5√3/t। अब यहां पे एक्स कोऑर्डिनेट क्या लिखूंगा मैं, एवरीवन प्लीज सी, यहां पे ये वेलोसिटी है एक्स में, तो यहां पे मैं लिखूंगा 5√3, ओके, इनटू दिस टाइम, कितनी देर हवा में था, टी माइनस टी नॉट, डोंट डू दिस मिस्टेक कि टी लिख दो, ये बहुत सारे बच्चे मिस्टेक करते, कुछ नहीं, फिर कुछ नहीं आता, ओके, इज इक्वल्स टू एक्स, ये भी एक्स है, ये भी एक्स है, दोनों मिल रहे हैं ना, दोनों कोलाइड कर रहे हैं, तो इन दोनों को इक्वेट कर डालो, ये दोनों सेम है, सेम कोऑर्डिनेट है, तो लेट्स इक्वेट। ओके, सो व्हेन यू इक्वेट दिस बच्चों, व्हेन यू इक्वेट दिस, यू विल इजीली फाइंड टी बाई टू इज इक्वल्स टू टी माइनस टी नॉट। ओके, तो टी नॉट इज इक्वल्स टू टी बाई टू, टी नॉट इज इक्वल्स टू टी बाई टू, एक रिलेशन आ गया है टी बाई टू। हमें टी नॉट निकालना था और हमें एक्स वाई निकालना है। अब वाई कोऑर्डिनेट भी ऐसे ही इक्वेट कर दो, समझ में आ गया? वाई कोऑर्डिनेट के लिए थोड़ा सा परिश्रम करना पड़ेगा, वाई और वाई, इनिशियली इसकी वेलोसिटी, अब देखो मैं ऊपर वाले डायरेक्शन को पॉजिटिव ले रहा हूं, ओके, एस इज इक्वल टू यूटी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर ही लगेगा यार, अब देखो, ओके, पहले इसका कर लेते हैं, इसमें इनिशियल वेलोसिटी क्या है, ऊपर की तरफ, ध्यान से देखो, इनिशियल वेलोसिटी ऊपर की तरफ यू वाई क्या है, ध्यान से देखो, प्लस 15 बाई टू, एक्सेलरेशन नीचे है माइनस जी, तो लिख दो ए वाई इज इक्वल्स टू माइनस जी, ओके,
ये दोनों पता है, लिख दो एक y कोऑर्डिनेट, लिख दो y कोऑर्डिनेट, y कोऑर्डिनेट क्या होगा, s इज इक्वल टू ut प्लस हाफ at स्क्वायर, अब दोनों पता है, तो y इज इक्वल्स टू, अब मैंने y लिख रहा हूँ इन दोनों को लिख के, तो मैं लिखता हूँ प्लस 15 बाय 2 इंटू टी, टी सेकेंड्स के लिए हवा में है ये, टी सेकेंड्स के लिए हवा में था ये, है ना, टी सेकेंड्स के लिए, टी माइनस हाफ जी टी स्क्वायर, हाफ जी कितना होगा, जी है 10, ये 10 है माइनस 10, तो हाफ जी टी स्क्वायर मतलब माइनस 5 टी स्क्वायर, ये मैंने y लिख दिया, अब मैंने ये y लिख दिया है, इसका भी y लिख दो, अब यार यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है यार, y में कोई वेलोसिटी नहीं है, तो हाफ जी टी स्क्वायर होगा, y इज इक्वल्स टू, डायरेक्टली देखो मैं लिखता हूँ y इज इक्वल्स टू, वैसे मैं ऐसे लिखता हूँ y इज इक्वल्स टू हाफ जी टी स्क्वायर 5 इंटू टी माइनस टी नॉट का होल स्क्वायर, ये डायरेक्टली ऐसे लिख देता और इन दोनों को इक्वेट कर देता, बट अभी मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ, मैं इसको वैसे ही तरीके से करते हैं इसको, है ना, कि सबको समझ में आ जाए, मैं इसको एक स्टेप में नहीं करूंगा, ध्यान से देखो, तो मैं लिखूंगा यू वाई, यहाँ पे जीरो है इनिशियल वेलोसिटी, वाई में जीरो है, एक्सेलरेशन क्योंकि वाई ऊपर लिया है ना, एक्सेलरेशन इन वाई क्या है माइनस 10, ठीक है माइनस जी, तो ये लिख दिया, तो वाई यहाँ पे भी x, y पे ही है, सेम कोऑर्डिनेट पे, इसीलिए तो कोलाइड किया, ये ओरिजिन है, तो y इज इक्वल टू हवा में कितनी देर है, इतनी देर है, है ना, तो मैं क्या लिखूंगा, ध्यान से सुनो, मैं लिखूंगा 0 यू एक्स, रुको एक मिनट, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा u y इंटू टी माइनस टी नॉट, है ना, कि जितने भी टाइम है ना, प्लस हाफ ए वाई टी माइनस टी नॉट होल स्क्वायर, ये लिखूंगा मैं, है ना, ये इक्वेशन, तो फिर मुझे पता चल जाएगा यार ये तो जीरो हो गया, तो अंत में तो यही आ गया ना, देखो अंत में तो यही आ गया, अंत में तो यही आ गया कि y कोऑर्डिनेट, y कोऑर्डिनेट इज इक्वल्स टू माइनस 5 माइनस 5 टी माइनस टी नॉट होल स्क्वायर, सॉरी मैंने एक स्टार्टिंग में गलती कर दी थी कि y डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव है, समझ में आ रहा है, y डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव है, देखो y कोऑर्डिनेट नेगेटिव होगा क्योंकि नीचे है ना, x पॉजिटिव होगा y नेगेटिव होगा, y नेगेटिव इसीलिए देखो नेगेटिव भी आ रहा है, माइनस 5 और एक चीज पॉजिटिव, तो बेसिकली आपने y कोऑर्डिनेट यहां से भी निकाल लिया, यहां से भी निकाल लिया, अब इक्वेट कर दो, है ना, इक्वेट कर दो, कोलाइड कर रहे हैं, तो ये भी सेम है, अब इसमें भी आप यही फंडा लगाओगे कि दीज टू आर ऑल्सो सेम, जो आपने यहां पे किया था, तो मैं यहां पे भी सेम चीज बोल रहा हूं कि दिस इज ऑल्सो सेम, है ना, तो अब अगर ये सेम है तो जल्दी से एवरी वन लेट्स सॉल्व दिस, अब आसानी से सब कुछ हो जाएगा, मैथमेटिकल हो गया सब कुछ, अब देखो इन दोनों को इक्वेट करते हैं, 15 बाय 2 टी माइनस 5 टी स्क्वायर इज इक्वल्स टू माइनस 5 टी माइनस टी नॉट का होल स्क्वायर, ठीक है, तो यार इससे 5 everyone please see 5 काटते हैं, 5 और ये 3 हो जाएगा, तो यार इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं, तो ये कितना होता है, अब वैसे t माइनस टी नॉट है, तो यार यहाँ से टी नॉट भी डाल दो इसमें, ये हेल्प ले लो थोड़ी सी, हेल्प ले लो थोड़ी सी भाई, t माइनस टी नॉट, तो टी नॉट क्या है, टी बाई टू, तो ये टी बाई टू हो जाएगा, ये पूरी चीज़ टी बाई टू के बराबर हो जाएगी, है ना, तो मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ माइनस टी स्क्वायर बाई 4, समझ में आ गया कैसे लिखा मैंने, क्योंकि ये पूरी चीज़ क्या हो गई, किसके बराबर हो गई, ये पूरी चीज़ t by 2 के बराबर होगी इन दोनों को यूज़ करके, है ना, t नॉट को मैंने t by 2 लिख दिया, तो ये t स्क्वायर बाय 4 आ जाएगा यहाँ पे, और ये माइनस साइन है, और ये क्या है 3 t by 2 माइनस t स्क्वायर, तो यार एक टाइम जब वो साथ में थे वो तो जीरो था, t इज इक्वल टू जीरो, तो वो तो हटा दो यहाँ से, जीरो सेटिस्फाई कर रहा है ना इसको, तो यार वो टाइम तो हटा दो, ये हट गया, है ना, तो यार अब ये क्या होता है, यहाँ से यहाँ पे जाता है, तो ये हो जाएगा 3 by 2 इज इक्वल्स टू 3 टी बाय 4, है ना, तो रुको ये टी 2 के बराबर आ गया, टी 2 के बराबर आ गया, आ गया टी 2 के बराबर, तो ये भी आ गया, है ना, तो टी नॉट क्या हो गया, टी नॉट 1 हो गया, क्योंकि टी नॉट क्या था, टी बाय 2 के बराबर, तो पहला आंसर आ गया, मतलब ये एक सेकंड के बाद लॉन्च किया था तुमने इसको तुमने एक सेकंड के बाद लॉन्च किया था कि ये मिलेंगे, अब यार x और y कोऑर्डिनेट निकालने हैं यार, अब तो कोई भी निकाल सकता है, x और y कोऑर्डिनेट निकालने हैं, तो x कोऑर्डिनेट क्या था, अब देखो ये इस फॉर्मूले से निकाल लो x कोऑर्डिनेट, अब यहाँ पे मैं x कोऑर्डिनेट t को 2 डालो, है ना, तो x कोऑर्डिनेट क्या हुआ, t पता है ना, अब x कोऑर्डिनेट तुम्हारा आ गया, इसमें t को 2 डालो 5√3 आ गया, बहुत बढ़िया, y कोऑर्डिनेट कैसे निकालोगे, y कोऑर्डिनेट के लिए कोई सा भी ये वाला फॉर्मूला अपनाया कर लो, या ये वाला कर लो, ये वाला ज़्यादा सिंपल लग रहा है क्योंकि ये 2 है ये 1 है, तो y माइनस 5 हो गया, है ना, तो देखो यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर लो,
y क्या आ गया माइनस फाइव, और ये तो टू है, ये वन है, t कैपिटल t टू है, t नॉट वन है, तो ये वन स्क्वायर हो गया, ये हो गया माइनस फाइव। तो आपको कोऑर्डिनेट भी पता चल गया, तो आपके तीनों आंसर आपके सामने हैं, ये तीनों आपके आंसर हैं, इजीली आ गए। आई होप आपको सबको समझ में आ गया है, ठीक है। अगर समझ में आ गया है तो प्लीज़ एक थम्स अप और हार्ट्स बना दीजिए लाइव चैट में, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। आई थिंक काफ़ी बढ़िया चल रहा है बच्चों, आई थिंक आई कैन क्लियरली सी 323 लाइक्स ऑलरेडी हो चुके हैं, 323 लाइक्स, वी आर ओनली 175 लाइक्स अवे फ्रॉम द टारगेट, 175 लाइक्स बिफोर दिस लाइव क्लास एंड्स, ठीक है। चलो ओके आगे बढ़ते हैं, नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये वाला है, अ पार्टिकल मूव्स इन अ 2D मोशन सच दैट इट्स पोजिशन डिपेंड्स ऑन टाइम। मतलब यार ये एक्स कोऑर्डिनेट ऐसे चेंज हो रहा है, वाई कोऑर्डिनेट ऐसे चेंज हो रहा है टाइम में। अब आपको निकालना है कि यार व्हाट इज द वेलोसिटी, है ना, ऑफ द पार्टिकल एट टी इज इक्वल्स टू 2 सेकेंड्स, ठीक है, कोई टेंशन की बात नहीं है। एक्स पता है तो डी एक्स बाई डी टी क्या होगा, वी एक्स होगा तुम्हारा, तो यहाँ से तुम वी एक्स निकाल लो, वी एक्स विल बी डी एक्स बाई डी टी, क्या आता है देखो यहाँ पे, इसको डिफ्रेंशिएट करो, है ना, तो क्या आएगा, ये 80 हो जाएगा, 80 प्लस 2, जल्दी कर रहा हूँ, 80 प्लस 2, ओके वी वाई क्या आ गया, इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, इसको डिफ्रेंशिएट कर दोगे तो डी वाई बाई डी टी से ही आ जाएगा, क्या आ जाएगा, 5 इज इक्वल्स टू 5, ओके। अब यार आपको निकालना है ये वेलोसिटी एज अ फंक्शन ऑफ टाइम आ गया, वेलोसिटी इन y चेंज नहीं हो रही है, वेलोसिटी इन y इज कॉन्स्टेंट, t इज इक्वल्स टू 2 सेकेंड्स पे अब दोनों वेलोसिटी लिखो, है ना। अब एवरी वन, वॉट इज द वेलोसिटी वेक्टर, ओके एट t इज इक्वल्स टू 2, ठीक है, एट t इज इक्वल्स टू 2, अब मैं लिखता हूँ वी एक्स विल बी 8 इंटू 2 प्लस 2, है ना, 16 18 आ जाएगा, वी वाई विल बी 5, तो योर आंसर विल बी अंडर रूट ऑफ 15 स्क्वायर प्लस 5 स्क्वायर, क्योंकि आपको पता है यार x में वेलोसिटी 18 है, यहाँ पे 5 है, ठीक है, 18 आई कैप, तो आपका वेलोसिटी क्या हो गया, वेलोसिटी विल बी अंडर रूट ऑफ वी एक्स स्क्वायर प्लस वी वाई स्क्वायर, दिस इज एवरीथिंग इज एट t इज इक्वल्स टू 2, तो यार इसको ऐसे कर लो यार जल्दी से, एवरी वन प्लीज सी दिस, तो ये क्या होगा अंडर रूट ऑफ वी एक्स स्क्वायर, इसको जब मैं स्क्वायर करूँगा, है ना, 18 को क्या आएगा 324, ठीक है, और जब मैं 5 को स्क्वायर करूँगा तो आएगा 25, ठीक है, तो क्या आता है अंडर रूट ऑफ 349 आ रहा है, ठीक है, 349, डिजिटल सम से भी कर सकते हो, देखो ये तो 9 है ना, और ये 7 है, तो डिजिटल सम 7 इसमें ही दिख रहा है मुझे, है ना, बाकी सब में नहीं दिख रहा है, इसमें 6 है, इसमें 1 है, वैसे डिजिटल सम में मजा, आई थिंक बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा ये, ओके ओके चलो, सो बाय द वे नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, ओके अगर डिजिटल सम के बारे में जानना है तो आपको प्लस में आना पड़ेगा, ओके आगे बढ़ते हैं। सो एवरीवन नाउ लेट्स मूव ऑन, ये वाला क्वेश्चन देखो, अ पार्टिकल स्टार्ट्स अलोंग द वाई, एवरीवन प्लीज सी दिस क्वेश्चन, अ पार्टिकल स्टार्ट्स अलोंग द वाई इन सच अ वे दैट द वेलोसिटी इन द वाई डायरेक्शन रिमेन्स अ कांस्टेंट, ओह बहुत बहुत अच्छे, वेलोसिटी इन वाई इज ऑलवेज 2, ये गिवन है, ओके एंड इट हैज एन एक्सेलरेशन, ओके ए एक्स विच इज 3t प्लस 2, ओके ऐसे वेरी कर रहा है इन द एक्स डायरेक्शन, फाइंड द वेलोसिटी वेक्टर एट t इज इक्वल टू 2 सेकेंड, है ना। यार वैसे यार ये कितना घटिया सवाल है, देख b हो गया, क्योंकि यार एक ही में तो वी वाई टू है, एक ही में वी वाई टू है, बट यार इससे अब ये भी निकालना है, कोई टेंशन की बात नहीं है, इसमें कैलकुलस यूज़ करना पड़ेगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। नाउ एवरीवन ये इसको कैसे लिख सकते हैं, डी वी एक्स बाई डी टी इज इक्वल्स टू 3t प्लस 2, बेसिक मैथ्स, डी वी एक्स, देखो कितने सिंपल सवाल आते हैं यार, मतलब वो वाला डिफ्रेंशिएशन नहीं आता जो तुम्हारे मैथ्स में आता है, तो मैथ्स बड़ी सिंपल होती है फिजिक्स में, इवन टिल द जेई एडवांस लेवल। अब देखो डी टी आ गया, अब इसको इंटीग्रेट कर डालो, है ना, इसको इंटीग्रेट कर डालो, अब यहाँ पे क्या देख, इट जस्ट स्टार्ट्स, ओके तो तुम इनिशियल वेलोसिटी 0 ले लोगे, और एट टी इज इक्वल्स टू 0 आपको क्या निकालना है, एट टी इज इक्वल्स टू 2 आपको वी एक्स निकालना है, ठीक है, तो यहाँ से आ जाएगा वी एक्स विल बी 3t स्क्वायर बाई 2 प्लस 2t, अब यहाँ पे आप 0 और 2 डाल दो, 0 डालोगे तो 0 आ जाएगा, 2 डालोगे तो देखते हैं क्या आता है, तो ये आ जाएगा 6 प्लस 4, तो ये 10 के बराबर आ रहा है ना, तो ये 10 आ गई, तो यहाँ पे तो वी एक्स आपका 10 आ गया, वी वाई आपका 2 आ गया, ठीक है आगे बढ़ते हैं। हाँ नाउ दिस इज अ वेरी गुड प्रॉब्लम टू सॉल्व, अ बॉल इज थ्रोन फ्रॉम अ पॉइंट पी, अब देखो यहाँ पे बॉल को मैंने एक इंक्लाइन से फेंका है एट फ्रॉम पॉइंट पी,
ये एक बहुत अच्छा प्रॉब्लम है, ये एक एडवांस प्रॉब्लम है, बट एडवांस प्रॉब्लम सबसे सिंपल होते हैं, सबसे आसानी से हो जाते हैं। इसको मैंने कितने वेलोसिटी से फेंका है, इसको मैंने फेंका है 10√3 से परपेंडिकुलर, और ये हिट भी परपेंडिकुलर करली करता है। तो मुझे बताना है कि अगर मैंने इसको यू से फेंका है तो वी वेलोसिटी क्या होगी। अब बच्चों इसको ध्यान से देखना, बहुत मज़ा आ जाएगा आपको इसको देखने में, एंड इट्स वेरी वेरी ब्यूटिफुल प्रॉब्लम है ना। तो अगर खाली मैं यहाँ पे एक ऐसे हॉरिजॉन्टल से एंगल देख लेता हूँ, ध्यान से देखो, हॉरिजॉन्टल ये 30 है तो ये भी 30 होगा है ना, तो ये क्या होगा 60 हो गया, समझ गए, ये 30 है 30 है तो ये 90 डिग्रीज है, क्योंकि ये क्या होगा ये भी 30 हो जाएगा, 30 30 तो ये 60 हो जाएगा। तो बेसिकली 60 से फेंकता हूँ और यहाँ पे 60 है तो देखो टक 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 टक, तो ये भी 60 हो जाएगा, ध्यान से देखो ये 60 हो जाएगा और ये वाला एंगल आपका 30 हो जाएगा। तो बेसिकली 60 से 30 तक का सफ़र बताना है क्या हुआ होगा, ठीक है। 60 से जब इसका एंगल 30 बनता है हॉरिजॉन्टल से ऐसे, इसकी क्या वेलोसिटी होगी। यार ये वाला प्रॉब्लम हमने किया था पहले, याद है, याद है एक प्रॉब्लम पहली वाली क्लास में मैंने एक चैलेंजर प्रॉब्लम दिया था लास्ट में कि 53 से 37 पे क्या होता है। वैसे अब देखो यहाँ पे भी वेलोसिटी तो सेम ही रहेगी ना, यहाँ पे भी तो वेलोसिटी जब 30 डिग्रीज यहाँ पे होगा तो वेलोसिटी तो सेम होगा क्योंकि सेम लेवल है। तो काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी से समझ सकते हो यार, है ना, सेम काइनेटिक एनर्जी होगी इस पे, है ना। तो वैसे अभी उसको भूल जाओ, इन सब चीज़ों को भूल जाओ, बस यहाँ से वहाँ तक देखते हैं, है ना। तो इसको करने का एक सिंपल तरीका है, 10√3 इसका x कॉम्पोनेंट कभी चेंज नहीं होगा, x कॉम्पोनेंट बिकॉज देर इज नो एक्सेलरेशन इन x, उसको यूज़ करो यहाँ पे। तो यार जब मैं इसको देखता हूँ तो ये क्या होगा, u cos 60 विच इज़ u बाई 2, तो ये क्या हो जाएगा, ये 5√3 हो जाएगा, है ना। ये क्या चीज़ है, ये है u cos 60 डिग्रीज विच इज़ 5√3। ओके, यू एक्स कभी चेंज नहीं होगा, ये वेलोसिटी 5√3 थी तो ये 5√3 ही रहेगी, ये वाली क्या है, ये हो जाएगी यू साइन 60 डिग्रीज, तो इनटू √3/2, तो ये 15 के बराबर हो जाएगी, ठीक है। दिस इज 15, ये 15 है, ये 5√3 है, इससे 10√3 आ रहा है, ठीक है। तो यार यहाँ पे भी इसका वेलोसिटी वेक्टर वी है। अब ध्यान से देखो, एवरीवन प्लीज वॉच दिस, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो मैं बोल रहा हूँ कि यार ये बाप वेक्टर है इसका, ये इसका बाप वेक्टर है। उसका एक कंपोनेंट पता है तुम्हें, वो कौन सा कंपोनेंट है, उसका एक कंपोनेंट वेक्टर, इसलिए तो इतना आसान होता है, इतना इंपॉर्टेंट होता है। उसका एक कंपोनेंट एक्स वाला जो बदला नहीं है वो 5√3 ही रहेगा, तो वो यू कॉस थीटा जो है वो 5√3 ही रहेगा। और अब यार ध्यान से देखो, ये हॉरिजॉन्टल है, ये 30 है तो ये भी 30 होगा, तो क्या मैं इसे वी एक सेकंड में निकाल सकता हूँ, एक सेकंड में निकल गई ना, वी कॉस 30 इज दिस, क्योंकि ये बाप वेक्टर है, इसका ये एक मियर कंपोनेंट है, एक कंपोनेंट है, वी कॉस 30 शुड बी दिस, है ना। और ये भी निकाल सकते हो इसे आप, है ना, अब आप सब कुछ निकाल सकते हो यार, नाउ यू आर किंग। अब आप यहाँ से पहले बोलोगे, जल्दी से देखो, आप बोलोगे वी कॉस 30 डिग्रीज इज इक्वल टू 5√3, बाप वेक्टर है ना, ये बाप है, तो ये क्या हो गया, वी √3/2 इज इक्वल्स टू 5√3, √3 कैंसिल, वी इज 10, पहला आंसर आ गया, वी इज 10, ठीक है। तो यार ये आ गया आपका 10, तो 10 को जब मैं तोड़ता हूं तो वो टूटता है 5√3 में। अब ये भी निकाल लो, अब जल्दी से ये भी निकाल लो, टाइम ऑफ लाइट भी तो निकालना है ना भाई। अब अगर तुम्हें यहाँ पे ये t इज इक्वल टू 0 था, आपको बताना है यार ये t इज इक्वल टू कैपिटल T क्या होगा। तो अगर आपको ये निकालना ही है तो y में देख लो, y में आपको क्या करना पड़ेगा, v इज इक्वल टू यू प्लस ए टी लगाना पड़ेगा, बस दैट्स इट, है ना। अब देखो ये पहले वेलोसिटी इसकी 15 थी, अब कितनी हो गई है, इस v से ये भी निकाल लो, ये जो नहीं निकाला था ये भी निकाल लो, ठीक है, ये वी वाई भी तो निकाल लो, ये क्या होगा, वी साइन 30, ये वी कॉस 30 है तो ये वी साइन 30 होगा, तो वी साइन 30 कितना होगा, ये 5 हो जाएगा, समझे, ये 5 हो जाएगा, है ना, ये 5√3 तो ये 5। तो बेसिकली देखो यार, पहले 15 से तुम ऊपर जा रहे थे, है ना, पहले 15 से तुम ऊपर जा रहे थे तो तुम्हें 2 सेकंड लगेंगे ना, देखो जी नीचे लग रही है, जी 10 से कम कर रही है, तो 15 से पहले 5 होगा, फिर 5 - 10, फिर -5 हो जाएगा, तो देखो वही हो रहा है, 2 ही सेकंड में हो रहा है। तो देखो ऐसे ही समझ में आ गया कि टाइम ऑफ फ्लाइट 2 सेकंड्स है। अभी भी नहीं समझ में आया तो एनालिसिस इन वाई में एनालाइज करो, पहले वेलोसिटी कितनी है, पहले वेलोसिटी इसकी थी 15, फिर इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाती है 5, अरे रुको एक मिनट, है ना, फिर इसकी वेलोसिटी हो जाती है 5, वेलोसिटी 5 हो जाती है, तो अगेन अगर ग्रेविटी इन y, अब आप क्या लिखोगे, जल्दी जल्दी लिखो, इसको पॉजिटिव ले लो, चलो ऊपर को पॉजिटिव ले लो, तो आप क्या लिखोगे, u इज इक्वल्स टू 15, v इज इक्वल्स टू -5,
है ना, एक्सेलरेशन इज इक्वल टू, नीचे लग रहा है ग्रेविटी 10 तो माइनस 10, वी इज इक्वल टू यू प्लस 80, से टाइम ऑफ फ्लाइट निकाल लो यार, है ना, तो वी इज इक्वल टू यू प्लस 80 लगाओगे तो क्या आएगा, वी इज माइनस 5, यू इज 15 एंड माइनस 10 कैपिटल टी, इसको यहाँ पे लिया तो माइनस 20 आया, तो टी आपका आ गया 2 सेकेंड्स। बहुत बढ़िया सवाल, ठीक है आगे बढ़ते हैं। अगर आपको ये पसंद आया तो प्लीज़ हार्ट्स ड्रॉ करो, क्योंकि इतना आसानी से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, जो लग रहा था कि यार ये तो पढ़ा ही नहीं है, ये कैसे करेंगे, ये कैसे होगा, ठीक है। बहुत सारे तरीके हैं इसको, बहुत लंबा तरीके भी होते हैं करने के, बट आपने देखा होगा कि कैसे हमने इसको इतनी आसानी से इतना बेकार सवाल बना दिया। ओके ओके एवरीवन, वेरी गुड बच्चों, आई थिंक वी हैव ऑलरेडी रीच्ड समवेयर क्लोज टू 400 लाइक्स, वी आर एमिंग फॉर 500 लाइक्स, 369 लाइक्स ऑलरेडी हो चुके हैं, खाली 130 लाइक्स बिफोर द क्लास एंड्स। ओके तो ये सब आपके नोट्स के लिए, इसमें भी यही एक्सप्लेन्ड है। अब हम डिस्कस करेंगे प्रोजेक्टाइल ऑन एन इंक्लाइन, जिसमें बच्चों की हालत ख़राब हो जाती है कि प्रोजेक्टाइल ऑन एन इंक्लाइन को कैसे करेंगे सर, कि यार ये भी इंक्लाइन है और यहाँ पे इसकी रेंज क्या होगी, इसकी रेंज ये होती है, हर चीज़ ऑन द इंक्लाइन निकालनी है, ये इसकी रेंज है, और दूसरी चीज़ जो निकालनी होती है इसमें वो होती है टाइम ऑफ फ्लाइट, तो वो होती है टाइम ऑफ फ्लाइट, है ना। तो यार इसको निकालेंगे कैसे, हाउ विल वी टेक दिस आउट, है ना, तो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। तो अब मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए ट्रिक बताता हूँ, टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए ट्रिक होती है, टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए ट्रिक होती है, टाइम ऑफ फ्लाइट इज 2uy/g, है ना। यहाँ पे अगर आप ध्यान से सुनना, अगर आप इसको y एक्सिस लेते हो और इसको x एक्सिस लेते हो, है ना, x एक्सिस, क्योंकि रेंज x पे होती है, ये आपकी ज़मीन है, ओके ये आपका आसमान है, तो अगर आप देखोगे तो ग्रेविटी भी हिल चुकी है यार, ग्रेविटी भी तो हिल चुकी है। अगर आप देखोगे कि ग्रेविटी का जो वेक्टर है, ध्यान से सुनो, ये ग्रेविटी का वेक्टर है g, है ना, इसको मुझे तोड़ना पड़ेगा, इन द y डायरेक्शन कुछ होगी, देखो ये वेक्टर है, इसको तोड़ना पड़ेगा इन y डायरेक्शन और x डायरेक्शन में, ऐसे तोड़ लूंगा मैं इसको, तो x में भी कुछ कंपोनेंट होगा, y में भी कुछ कंपोनेंट होगा, है ना, समझ रहे हो मेरी बात। तो अगर ये थीटा है तो आप एक्चुअली नोटिस करोगे कि मैं इसको तोड़ सकता हूँ, इस ग्रेविटी को मैं तोड़ सकता हूँ, x में इस डायरेक्शन में होगा, तो बेसिकली आप एक्चुअली नोट करोगे कि ये भी थीटा आता है, ये भी थीटा आएगा, क्योंकि ये थीटा है तो ये क्या होगा, बच्चों ध्यान से देखो, ये 90 माइनस थीटा होगा, और क्योंकि ये 90 है तो ये थीटा हो जाएगा, तो बेसिकली अगर आप तोड़ोगे तो ये जी कॉस थीटा टूटेगा, ये जी साइन थीटा टूटेगा, जी साइन थीटा, जी कॉस थीटा, ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये जी कॉस थीटा टूटेगा और ये जी साइन थीटा टूटेगा, तो अगर आप देखोगे तो इन द वाई, इन द वाई ग्रेविटी क्या है, जी कॉस थीटा, तो बेसिकली इस पे टाइम ऑफ फ्लाइट होता है ये 2uy/gy, है ना, समझ गए मेरी बात, 2uy/gy, तो आपको देखना पड़ेगा कि वेलोसिटी क्या है इन द वाई डायरेक्शन इनिशियली, और ऐसे आप टाइम ऑफ फ्लाइट निकाल सकते हो। वैसे ये एक ट्रिक थी, समझो, दिस इज अ ट्रिक, यहाँ पे लिख रहा हूँ, माइंड इट, दिस इज जस्ट अ ट्रिक, इसको कैसे करते हैं साक्षात तरीके से वो आपको मैं समझाने वाला हूँ। कभी भी ऐसा क्वेश्चन हो तो बहुत कन्फ्यूजिंग हो जाता है यार, ये बीटा दिया होता है, ये अल्फा दिया होता है ना, एंड उसके बाद बोलते हैं चलो सॉल्व करो, बताओ कि ये रेंज क्या है। कुछ बच्चे क्या करते हैं, कुछ बोलते हैं कि चलो कोई टेंशन की बात नहीं है, x और y ऐसे ही लेंगे, दिस इज x, दिस इज y, और दिस इज अ लाइन, और फिर तुम सॉल्व करोगे पैराबोला और लाइन को, हाँ लग जाएंगे आधे घंटे लगेंगे, बट आधा घंटा होता नहीं है, राइट। तो कैसे करा जाए ऐसे प्रॉब्लम्स को, अब मैं आपको बताता हूँ, बहुत सिंपल हो जाता है ना, आपको वही चीज़ करनी है जो मैंने अभी लिखी थी, ध्यान से देखो। अब अगर आपको ये गिवन है कि ये बीटा है, ये अल्फा है, ये बीटा है और ये अल्फा है, है ना, ये पूरा एंगल अल्फा है, तो मैं यार कुछ चीज़ें सिंप्लीफाई कर रहा हूँ यहाँ पे, मैं एक नया एंगल बना रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ कि यार ये एंगल थीटा है, तो थीटा क्या हो गया, अल्फा माइनस बीटा, है ना, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ थीटा क्या है, अल्फा माइनस बीटा, ये पूरा माइनस दिस छोटा, ठीक है, अल्फा माइनस बीटा, इसको मैं बाद में लिखूंगा, मतलब इफ अल्फा बीटा इज नोन, थीटा इज ऑल्सो नोन, है ना, अल्फा बीटा गिवन है तो थीटा इज ऑल्सो गिवन, ठीक है, क्योंकि थीटा इज अल्फा माइनस बीटा, तो मैं हर जगह थीटा यूज करूंगा, नहीं तो बहुत कॉम्प्लेक्स और बहुत अगली दिखेगा, है ना। तो अब मैं एक्स और वाई में, मैंने इसको एक्स कोऑर्डिनेट ले लिया, इसको वाई कोऑर्डिनेट ले लिया, जस्ट बेयर विद मी फॉर सम टाइम। तो मैं अब आपको एक चीज बता रहा हूँ कि ये क्या होगा, यू कॉस थीटा, ये यू साइन थीटा होगा, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ यू एक्स इज इक्वल्स टू यू कॉस थीटा और यू कॉस अल्फा माइनस बीटा, यू वाई इज इक्वल्स टू यू साइन थीटा, यू साइन थीटा, ये लिख दिया मैंने। एक्सेलरेशन लिखना सीखो,
एक्सेलरेशन, नाउ दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट. एक्सेलरेशन ये यहाँ पे जी वेक्टर ऐसे है, ठीक है, इस वेक्टर को मुझे तोड़ना है. ये ना तो एक्स का है ना वाई का है, है ना, कुछ बीच में ही चल रहा है. एक्स वाई ऐसे हैं, तो मैं इसको तोड़ दूँ ऐसे, देखो ऐसे तोड़ूंगा मैं इसको, तो बेसिकली आई विल ब्रेक इट इन टू वेज. अब देखो यहाँ पे ध्यान से, ये बीटा है तो ये क्या होगा 90 माइनस बीटा, और ये क्या हो जाएगा बीटा. तो मैं इसको जी कॉस बीटा जी साइन बीटा में तोड़ रहा हूँ. एवरीवन वॉच दिस वेरी केयरफुली. तो आई एम ब्रेकिंग ग्रेविटी, ये क्या हो गया जी कॉस बीटा, और यहाँ पे ग्रेविटी क्या हो गई जी साइन बीटा. आइडियली मुझे डबल एरो, क्योंकि एक्सेलरेशन है तो मैं डबल एरो बांध रहा हूँ, मोटा एरो, ठीक है, ये एक्सेलरेशन का है, ठीक है, जी कॉस बीटा जी साइन बीटा लिख दिया मैंने. तो अब यारा मेरी बात सुनो, एक्सेलरेशन ये एक्स है बट एक्सेलरेशन ऐसे है, तो मैं क्या लिखूंगा ए एक्स माइनस जी साइन बीटा लिख दो यहाँ पे. पहले लिखने का काम करो बस, ए एक्स इज इक्वल्स टू माइनस जी साइन बीटा. ए वाई क्या है, वाई ऐसे है बट यहाँ पे है जी कॉस बीटा, तो लिख दो माइनस जी कॉस बीटा. अब यार आपने ए एक्स यू एक्स लिख दिया, यू वाई लिख दिया, ए एक्स लिख दिया, ए वाई लिख दिया, अब एक्स और वाई भी लिख दो, अब एक्स और वाई भी लिख दो, सब कुछ आ जाएगा यहाँ पे. आप ध्यान से देखना, ये टी इज इक्वल्स टू जीरो है, ध्यान से देखो ये क्या है टी इज इक्वल्स टू जीरो, ये क्या है, ये वाला पॉइंट क्या है टी इज इक्वल्स टू कैपिटल टाइम ऑफ लाइट, और ये कोऑर्डिनेट क्या है आर कॉमा जीरो, यही तो है आर कॉमा जीरो, ठीक है. तो पहले टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए मैं क्या करूंगा, टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए मैं वही लिखूंगा कि देखो अब ध्यान से देखना, फॉर टाइम ऑफ फ्लाइट व्हाट आई विल डू, है ना, अब मैं लिखूंगा एट टी इज इक्वल्स टू टाइम ऑफ फ्लाइट, वाई कोऑर्डिनेट जो बढ़ रहा है, देखो बढ़ रहा है बढ़ रहा है बढ़ रहा है बढ़ रहा है बढ़ रहा है, फिर कम हो रहा है, जीरो हो गया, ये वाई एक्सिस है. एट टाइम टी इज इक्वल्स टू टी, वाई इज इक्वल्स टू जीरो, इस चीज को मैं फिट करूंगा वाई में. अब देखो s इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, या y इज इक्वल टू यू वाई टी प्लस हाफ ए वाई इंटू टी स्क्वायर से मैं ये इक्वेशन लिख दूंगा और मेरा टाइम ऑफ फ्लाइट आ जाएगा. चलो निकाल लेते हैं यार, कोई बड़ी बात नहीं है, निकाल लेते हैं y, ध्यान से देखो y इज इक्वल्स टू यू वाई इंटू टी प्लस हाफ ए वाई इंटू टी स्क्वायर, है ना, लिख दिया मैंने. अब मैं क्या करने वाला हूँ ध्यान से देखो, अब मैं इसमें यहाँ पे t डालूंगा, यहाँ पे t और यहाँ पे t, और y को जीरो कर दूंगा, ये फिट कर दूंगा इसमें. जीरो इज इक्वल्स टू यू वाई, क्या था यू वाई था यू साइन थीटा, लिखते रहो यू साइन थीटा इंटू टी माइनस हाफ g, क्या है यहाँ पे g cos बीटा, cos बीटा इंटू टी स्क्वायर. एक टाइम जब ये दोनों, मतलब बेसिकली एक टाइम जब y जीरो था वॉज t इज इक्वल टू जीरो, बट वो नहीं चाहिए, दूसरा वाला चाहिए. तो वो वाला t तो कैंसिल कर दो जहाँ पे t जीरो आता है, ये t देखो जीरो सेटिस्फाई कर रहे हैं ना, इसको हटा दिया, दूसरा टाइम निकालेंगे, क्वाड्रेटिक थी, है ना, तो वो ऐसे आएगा. तो अब आप यहाँ पे लिखोगे, देखो ध्यान से क्या आएगा, यहाँ से t आ जाएगा 2u sin theta अपॉन g cos beta. अब ये किस चीज़ के बराबर है ये किस चीज के बराबर है, इसको रटना नहीं है, कभी नहीं रटना है इसको, ध्यान से देखो इस एल्गोरिदम को समझना है, इसको कभी नहीं रटना है, इन सब फॉर्मूले को कभी नहीं रटना है, नहीं तो भाई बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी. वैसे भी इसके प्रॉब्लम बहुत कम आते हैं, बट इसको कभी रटना नहीं है, कभी छोड़ना भी नहीं है, बिकॉज इट्स अ वेरी गुड थिंग टू नो, इट्स अ वेरी गुड थिंग टू नो, ठीक है. तो अब यार इसको देखो ध्यान से, मैं आपको सब कुछ बताऊंगा कि क्या लर्न करना है क्या नहीं करना है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है. तो यार ये क्या हो गया, तो ये इसके बराबर हो गया जो आपको किताबों में बहुत डरावना लगता है, साइन अल्फा माइनस बीटा के टर्म्स में अपॉन जी कॉस बीटा. ट्रिक क्या थी, ये क्या है, ये यू वाई है, यू कॉस, ये यू यू साइन थीटा है, तो ये यू वाई है, और ये क्या है जी वाई, ग्रेविटी इन द वाई डायरेक्शन, ग्रेविटी इन द वाई डायरेक्शन. तो ये बेसिकली टू यू वाई बाई जी वाई के ही तो बराबर है टाइम ऑफ फ्लाइट. अब टाइम ऑफ फ्लाइट आ जाता है तो रेंज इज फालतू चीज, बट इसमें क्या है स्पीड डिस्टेंस टाइम नहीं लगा सकते, क्योंकि यहाँ पे एक्सेलरेशन भी है, ये डीएसेलरेटिंग मोशन है, दोनों डीएसेलरेटिंग मोशन है, तो एक्स में थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा. इसीलिए मैं बार बार ऐसे पढ़ा रहा था आपको, इवन नॉर्मल प्रोजेक्टाइल मैंने बोला था ऐसे पढ़ो, ऐसे ही पढ़ो उसको, ऐसे भी करो. रिवाइज किया होगा तो आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा, नहीं किया होगा तो इट विल बी अ बिटर पिल टू स्वॉलो, ठीक है, बट अ पिल इज अ पिल,
अगेन एंड दिस इज अ गुड पिल, ठीक है, दिस इज एन ऑर्गेनिक पिल, इट्स नॉट एन इनऑर्गेनिक पिल. चलो आगे बढ़ते हैं. ओके, तो आपने ये लिख दिया था, है ना, तो आप ऐसे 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 सॉल्व करते हैं. तो आप टाइम ऑफ फ्लाइट हमने निकाल लिया है, वैसे टाइम ऑफ फ्लाइट हमने निकाल लिया है प्रोजेक्टाइल का. कैसे निकाला है, पहले आपने यू एक्स लिखा, मैंने थीटा के टर्म्स में लिखा था, मुझे अल्फा बीटा से थोड़ा डर लग रहा था देख के, अल्फा बीटा क्या बकवास हो रही है, तो मैंने यू कॉस थीटा, इसको थीटा ले लिया, थीटा थीटा, इसको ऐसे ऐसे लिख दिया, फिर लिख दिया, फिर कंडीशन क्या लगाई, कंडीशन ये लगाई कि यार डिस्प्लेसमेंट इन वाई इज जीरो एट टाइम टी इज इक्वल्स टू कैपिटल टी, यही लिखा था ना मैंने वहाँ पे, है ना. तो अल्टीमेटली वही सेटिस्फाई कर दिया और वहाँ से एक सेकंड में आंसर आ गया. अब रेंज के लिए क्या करें, रेंज के लिए भी तमीज से चीज़ों को लिखना जरूरी है, रेंज के लिए भी तमीज से चीज़ों को लिखना जरूरी है. जैसे कि अब आपने पहले ये निकाल लिया है ना, तो मैं इसको क्या, इसको थीटा ही लूँगा, थीटा इज इक्वल्स टू अल्फा माइनस बीटा, है ना, इस एंगल को मैं थीटा ले रहा हूँ, ठीक है, थीटा इज अल्फा माइनस बीटा, बाद में डाल लूँगा, है ना. तो मेरा ये आ गया था टू यू साइन थीटा अपॉन जी कॉस बीटा, ये आ गया था. अब मैं रेंज कैसे निकालूंगा, जल्दी से करते हैं यार, थोड़ा टाइम जा रहा है ना, गॉड ऑफ केमिस्ट्री की क्लास है, इसके बाद जल्दी से देखते हैं टी, यार आप लोगों के चक्कर में हम भी उनको जीओसी बोलते हैं तो थोड़े चिढ़ जाते हैं आजकल, बट बच्चों आई मीन डेफिनेटली ही डिजर्व्स दैट, है ना, ऑब्वियसली जब आप लिखते हो तो बहुत खुश होते हैं. तो यहाँ पे देखो टी इज इक्वल्स टू टी टाइम ऑफ लाइट, है ना. अब देखो यहाँ पे एक्स क्या होता है, रेंज, रेंज ही तो निकालनी है आपको, ये रेंज ही निकालनी है आपको, रेंज ही निकालनी है. तो यार ये कोऑर्डिनेट क्या है, मैंने क्या बोला था, कोऑर्डिनेट क्या है, आर कॉमा जीरो, है ना, ये है जीरो कॉमा जीरो. अब आपको यही तो फिट करना था, रेंज के लिए क्या करते हो, इसको इन दोनों को रिलेट करते हो. तो मैं बोलूँगा एट टी इज इक्वल्स टू टाइम ऑफ लाइट एक्स इज इक्वल्स टू रेंज, एक्स इज इक्वल्स टू रेंज, और ये पहले लिख चुके हैं हम. यू एक्स क्या था, यू कॉस थीटा, यू एक्स क्या था, यू कॉस थीटा, यू एक्स क्या था, यू कॉस थीटा, और एक्सेलरेशन क्या था, जी साइन बीटा और जी कॉस बीटा हमने तोड़ा था, याद है. तो ए एक्स ये आ गया माइनस जी साइन बीटा. अब एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर. अब यहाँ पे ध्यान रखना, ये यहाँ पे ग्रेविटी जीरो है, बट यार तुमने सब कुछ काड़े कर दिया, तुमने ये एक्स लिया है, ये एक्स नहीं लिया है, तुमने ये एक्स लिया है, तो ग्रेविटी ऐसे लग रही है, तो ग्रेविटी को ऐसे और ऐसे तोड़ दिया, है ना. तो यहाँ पे एक्सेलरेशन ऐसे है, इसीलिए माइनस जी साइन बीटा है, है ना, समझ में आ गया. ओके, तो अब आप क्या करोगे, अब आप पहले लिखोगे एक्स इज इक्वल टू यू एक्स टी प्लस हाफ ए एक्स टी स्क्वायर, ये लिख दोगे, है ना. और अब आप ये कंडीशन यहाँ पे डाल दोगे, वो वाली कंडीशन इसमें डाल दोगे, एवरीवन प्लीज सी, ये आप इसमें फिट कर दोगे, एक मिनट, इसको फिट दिस कंडीशन एंड दैट्स इट, लाइफ इज कूल. अब यहाँ पे क्या करोगे, आर इज इक्वल्स टू, है ना, आर इज इक्वल्स टू ये क्या हो जाएगा, यू कॉस थीटा इंटू टाइम ऑफ लाइट जो आपने निकाल ली थी, ओके, प्लस हाफ ए एक्स क्या है, यह आ जाएगा माइनस जी साइन बीटा इंटू टी स्क्वायर. फिर आप ये टी डाल दोगे इसमें, है ना, फिर आप ये यहाँ पे डाल दोगे और ये यहाँ पे भी डाल दोगे, तो इससे आपकी रेंज आ जाएगी, है ना. तो जब आप इसको सॉल्व करोगे, है ना, अब एवरीवन जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आप यहाँ पे टाइम ऑफ फ्लाइट और यहाँ पे टाइम ऑफ फ्लाइट का स्क्वायर डालोगे, थोड़ा बहुत सिंप्लीफाई करोगे, मैथ्स बहुत सिंपल है वैसे, देख लेना, फिर आपकी रेंज अंत में कुछ ऐसी आ जाएगी, है ना. तो आपकी रेंज एंड में कुछ अंत में ऐसी दिखने लगेगी, ठीक है. सो दिस विल बी योर रेंज, सो दिस विल बी योर रेंज ऑफ द प्रोजेक्टाइल. क्या इसको रटना है, नहीं, अगर आप देखोगे इसके प्रॉब्लम्स ऐसे सॉल्व हो जाते हैं. इंस्टेड एक एग्जांपल देखेंगे भी इंक्लाइंड प्रोजेक्टाइल का, जल्दी से एक, अब देखना कितना आसानी से होता है जब एक्चुअल प्रॉब्लम होता है. 10√2 से ये 30 है, ये 45 डिग्रीज है, आपको निकालना है कि व्हाट इज द टाइम ऑफ लाइट, व्हाट इज द रेंज ऑन द इंक्लाइन. अब निकालना ही है तो निकालते हैं ना यार. अब टाइम ऑफ फ्लाइट निकालने का सिंपल तरीका क्या था, एवरीवन ये देखो 10√2 है ना, तो ब्रेक करो 10√2, यहाँ पे x में क्या है इनिशियल वेलोसिटी और y में क्या है, x और y में 10 और 10 हो जाएगी, यहाँ पे 10 यहाँ पे 10, तो यू एक्स यू वाई दोनों आ गए, है ना. तो आप लिख दो यहाँ पे यू एक्स 10 है, यू वाई भी 10 है, ठीक है. अब ग्रेविटी को भी तोड़ते हैं, चलो ग्रेविटी को भी तोड़ते हैं, यहाँ पे ग्रेविटी 10 है ना. अब यार तोड़ो यार जल्दी से, है ना. तो यहाँ अरे यार गलती कर दी मैंने, ग्रेविटी तो ऐसे लगती है ना 10, रुको एक मिनट. तो मैं इसको ग्रेविटी को तोड़ के, यहाँ पे ग्रेविटी लग रही है 10, ठीक है. अब मैं इसको तोड़ रहा हूँ रेड कलर से, एक्स और वाई डायरेक्शन में,
तो जब मैं इसको तोड़ूंगा बच्चों देखो ध्यान से, ये 30 हो जाएगा तो ये भी 30 हो जाएगा, है ना, 30 60 30, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, 10 cos 30 degrees, है ना। और यहाँ पे एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा, 10 sin 30 degrees। तो ये कितना हो जाएगा, ये तो हो जाएगा 5। तो एक्सेलरेशन इन एक्स लिखो, एक्सेलरेशन इन एक्स नंबर में लिख दो यार चुपचाप, है ना। क्या एक्सेलरेशन इन एक्स, -5। एक्सेलरेशन इन वाई क्या है, y ऐसे है बट यहाँ पे क्या है, ये 5√3 के बराबर है, ये 5√3 के बराबर है, ये 5 के बराबर है, तो ये -5√3। ए वाई इज -5√3। अब टाइम ऑफ फ्लाइट कैसे निकाला जाए, टाइम ऑफ फ्लाइट की ट्रिक लगा दो यहाँ पे, चलो जल्दी से टाइम ऑफ फ्लाइट की ट्रिक लगा दो। टाइम ऑफ फ्लाइट इज इक्वल टू 2UY / GY या AY, तो ये हो जाएगा 2 × UY, क्या है, UY है 10 और GY क्या है, GY बेसिकली ग्रेविटी इन द Y डायरेक्शन, इस Y डायरेक्शन में नीचे वाली ग्रेविटी 5√3 के बराबर होगी, 5√3। तो आपका पहला आंसर तो ऐसे आ गया, नहीं तो उस फंडामेंटल मेथड से निकाल लो। तो टाइम ऑफ फ्लाइट आपका आ गया 4/√3। ये मेरी बुरी आदत है, TF और T सेम है ना, कभी TF कभी T, ठीक है, दोनों सेम है। टाइम ऑफ फ्लाइट इज 4/√3। तो यार जब आपका टाइम ऑफ फ्लाइट आ गया 4/√3, तो x का इक्वेशन लिख के रेंज भी निकाल लो। अब देखो, अब आपको पता है दिस इज t इज इक्वल्स टू 4/√3, इसमें r कॉमा 0 है ना, x का कोऑर्डिनेट। अब देखो यहाँ पे x का एक्सेलरेशन यहाँ पे कितना था, 5, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ ए एक्स क्या है, -5, है ना। यू एक्स क्या है, इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पे 10 थी ना, इनिशियल वेलोसिटी इन x, तो यू एक्स क्या है, +10। ओके, अब आपको डिस्प्लेसमेंट कितना ट्रैवल कराना है इतने टाइम में, r, है ना। तो क्या लिखोगे आप, s इज इक्वल्स टू ut प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, ये रेंज हो गया। u क्या है जल्दी से लिखो, 10 × 4/√3, है ना। एक्सेलरेशन क्या है, एक्सेलरेशन -5 है, तो -5/2 × 4/√3 का होल स्क्वायर आपकी रेंज आ जाएगी। मैं सॉल्व नहीं करूंगा, आपकी रेंज कुछ इसके बराबर आएगी। इन सबको देख लेना, फंडामेंटली भी करना, वो ट्रिक मत लगाना, वैसे करना जैसे मैंने बताया था, दोनों कंडीशंस को फिट करके। तो आपका एक आंसर आ जाएगा 4/√3 और रेंज आपकी इसके बराबर आ जाएगी। थैंक यू सो मच बच्चों, नाउ आई विल से गुड बाय। सर आ रहे हैं अगेन, इसको तहस नहस कर दो लाइक को, शेयर दिस, मोहल्ले में हल्ला कर दो, अगेन आग की तरह फैला दो। इस ये लाल वाला बटन दब जाना चाहिए, ये घंटा दब जाना चाहिए, एंड अगेन PDF आपको थोड़ी देर में मिल जाएगी। नेक्स्ट क्लास ऑफ प्रोजेक्टाइल मोशन ऑफ काइनेमैटिक्स 2D इज ऑन मंडे, ठीक है, और कल एक बहुत स्पेशल सेशन होता है, होने वाला है, सो वेट फॉर दैट। थैंक यू सो मच, बाय।